नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कालू माली। आप जुड़े हो मेरे यूट्यूब चैनल से। आज आपको मैं दिखाने जा रहा हूं मंगला वेलपेट की चिमनी से निकलने वाले जहरीले काले धुएं से आसपास के परिवार के लोगों को हो सकती है खांसी की बीमारी। पिछले 2-4 दिनों से नागाना गांव स्थित कैन कंपनी के पिछले दो मंगला तीन दिन से वेलपेट की चिमनी से ऐसा निकलने ही काला धुआं निकल वाले रहा है। धुएं से लोगों में बीमारी फैल सकती है। कैन कंपनी के अधिकारियों को बताने के बावजूद भी अधिकारियों ने कोई जवाब नहीं दिया। ग्रामीणों ने बताया कि इस जहरीले काले धुएं से हम आसपास के लोग इतने परेशान हो गए हैं, आपको क्या बताएं। देखते रहिए, जुड़े रहिए मेरे यूट्यूब चैनल से। मिलती रहेगी आपको पल पल की अपडेट। जल्दी से जल्दी इस खबर को आगे शेयर करें ताकि कैन कंपनी के अधिकारियों को पता लगे इस जहरीले धुएं से लोगों में कितनी बीमारी फैल सकती है। धन्यवाद।